Hello students, today we revise transfer of heat. We know there are three modes of transfer of heat. First one is conduction, second convection, third is radiation. In conduction takes place in solids, and in conduction method, because in solid particle are closely packed, so they vibrate on their position and transfer energy to the next particle. The next particle start vibrate and transfer energy to the next particle. In this way, heat energy is transferred from one end to another end. But the particle in solid do not move from one place to another. They just vibrate on its position, right? In convection take place in fluid. What are fluid? All liquids and gases. Fluids, liquid and gases, right? So convection take place in liquid and gases. In liquid and gases, molecules are apart from each other. So in convection, particles of liquid and gases actually move from one place to another to transfer heat. The moment of particle take place in which method of heat transfer? That is convection. They transfer heat by actually moving itself. Third one is radiation. No medium is required to transfer heat from one place to another. Medium means any solid, liquid and gas. In radiation, solid, liquid and gas not required. It can take place in vacuum or space where no medium is present. Right? And radiation is the fastest mode of heat transfer. Fastest mode of heat transfer is radiation. इसमें हम एक्चुअल नॉट कोई मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं है, फिर भी एक हीट के सोर्स, सपोज दिस इज सन एंड दिस इज अर्थ, तो हीट इज कमिंग फ्रॉम द सन रिच इज द अर्थ. In between sun and earth, there is a vacuum. So how heat radiation from sun reaches to the earth? The method used to reach the heat radiation from sun to earth is radiation in the form of electromagnetic waves. Or you can say heat waves, or you can say thermal radiation. You can say thermal radiation. When radiation method, heat is transformed from one point to another by electromagnetic wave, or you can say heat wave or thermal radiation. Right? तो रेडिएशन में जो हीट ट्रांसफर होती है वो वेव की फॉर्म में होती है. क्लियर? नाउ नेक्स्ट इज गुड कंडक्टर ऑफ हीट और पुअर कंडक्टर ऑफ हीट. तो वी हैव सम एप्लीकेशन रिलेटेड टू दैट. इन विंटर वी यूज डार्क कलर क्लोथ बिकॉज डार्क कलर आर good absorber of heat as well as good emitter of heat. And in summer we use light color because light color reflect most of the heat radiation. Now a question is in your book, that is, if you given one thick blanket and one thin blanket, sorry, two thin blanket, which you prefer to use? We use two thin blanket because the space present between two blankets is filled with
air, and air is poor conductor of heat. Means air is insulator of heat that prevent the loss of heat from our body to the cold surrounding. Thus prevent the loss of heat from the body as compared to one thick blanket. Right? Okay, next question. In winter, we use woolen cloth. Why we use woolen cloth? Because wool is a poor conductor. Wool is a poor conductor of heat. And in wool fiber, there is a gap between the fibers of wool, which is filled with air. And air is also a poor conductor of heat. Poor conductor of heat that prevent the loss of heat from our body to the cold surrounding. That's why we use woolen cloth in winter. Other example, suppose आपने सुना होगा कभी जैसे desert winter, जो night होती है वो ज्यादा cool होती है और जो day होते हैं वो ज्यादा cold होते हैं. तो डेजर्ट में ऐसा क्यों होता है? तो जैसा हमने डिस्कस किया था सीरीज और लैंड ब्रिज में, तो जो लैंड है वो हीट अप होती है वो क्विकली होती है, और ये कूल डाउन भी क्विकली होती है एज कंपेयर टू वाटर. दैट्स व्हाई वी फील कोल्डर इन नाइट एंड हॉटर इन डे इन डेजर्ट. Right? Next is convection. So convection we have discussed. Kya? Example, series, landrace we discussed. Monsoon wind. What are monsoon wind? These are seasonal wind, which is blow during a particular period of time. Suppose this is the map of India. This is northern part of India and this is equator, 0 degree. तो जो winter होती है इंडिया में उस time जो sun है, sun की rays यहां पर incident करती है perpendicular, तो यहां ज्यादा heat receive होती है. तो यहां से जो air present है above the water surface get warmer, and warm air is less dense and rises up, and here a space is created. The space is filled by cool air from that side. तो जो winter के केस में wind ऐसे blow करती इस तरह equator की तरह, लेकिन जैसे जैसे अब रिवोल्व करती है अराउंड द सन पोजीशन चेंज होती है और धीरे धीरे सन इक्वेटर से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो इंडिया से पास होती है यहां पर शिफ्ट हो जाता है. तो समर में जो सन से रेज आती है वो इस पर इंसिडेंट होती है, तो यहां से सबसे ज्यादा हीट डेवलप होगी एज कंपेयर टू इक्वेटर, क्योंकि यहां पर इंक्लाइंड रेज फॉल होंगे. तो इस केस में हीट ज्यादा यहां रिसीव होगी तो यहां का टेम्परेचर इंक्रीज होगा, तो यहां जो एयर प्रेजेंट है वो वार्म होगी और राइजेस अप होगी, और यहां एक स्पेस क्रिएट होगा. इस स्पेस को फिल करने के लिए यहां से एयर इधर मूव करेगी, और ये मूवमेंट जो होता है ये मॉनसून विंड का कंटिन्यूसली ऐसे मूव करता है, फिर यहां हिमालय आ जाता है और उससे स्ट्राइक करके इधर बेंड हो जाता है. In this way, monsoon wind develops. तो आप ध्यान रखिए जहां भी sun rays perpendicularly incident होगी वहां ज्यादा heat receive होगी, और जहां किसी angle पर incident होगी वहां कम heat receive होगी. Right?
Next is ventilator, example of natural convection. तो आपने रूम भी देखा होगा, कोई रूम है इस तरह से आप ले सकते हैं, ठीक है। तो इस केस में आपने देखा होगा यहां पर कुछ स्पेस छोड़ दे हैं, ठीक है, यहां कुछ स्पेस छोड़ देते हैं, तो ये जो स्पेस होता है इसी को वेंटिलेटर बोलते हैं। ये क्या है, कई कभी कभी हम एग्जॉस्ट फैन भी यूज करते हैं इसकी जगह, ठीक है। तो समर सीजन में क्या होता है, जो रूम है उसके अंदर हॉट एयर प्रेजेंट है और हॉट एयर बीन डेंस बीन लाइटर राइजेस अप और राइजेस अप वो रूम के आसपास कलेक्ट हो जाएगी, तो उसको बाहर निकलने के लिए स्पेस चाहिए, तो वेंटिलेटर प्रोवाइड करते हैं ताकि हॉट एयर बाहर आ सके और विंडो से जो हॉट एयर बाहर आएगी उसकी वजह से रूम के अंदर लो प्रेशर क्रिएट होगा, तो बाहर से कूल एयर विंडो के थ्रू अंदर एंटर करेगी, फिर ये राइजेस अप होगी, वहां जो हीट है उस एनर्जी को गेन करके और फिर ये बाहर आएगी, फिर डीप जो कूल एयर है वो यहां एंटर करेगी, इस मैकेनिज्म से ही रूम को कूल करेगी, राइट। नेक्स्ट इज फोर्स्ड कन्वेक्शन। जनरली जो हीट है वो फ्लो होती है हाई टेम्परेचर टू लो टेम्परेचर, बट हम इसको अगर रिवर्स कर दें कुछ मैकेनिज्म यूज करके, वी यूज हीट पंप टू रिवर्स द डायरेक्शन ऑफ हीट फ्लो। इफ यू वांट टू फ्लो द हीट फ्रॉम लो टेम्परेचर टू हाई टेम्परेचर वी यूज हीट पंप विद रेफ्रिजरेटर एयर कंडीशन कूलिंग सिस्टम हीटिंग सिस्टम वी यूज हीट पंप टू रिवर्स द डायरेक्शन ऑफ करंट, राइट। नेक्स्ट इज थर्मोप्लास्ट। तो दिस इज ए रफली डायग्राम ऑफ थर्मोप्लास्ट इन विच ए ग्लास वैक्यूम ट्यूब इज यूज्ड। दिस इज द ग्लास ट्यूब एंड हियर इज वैक्यूम। देयर इज वैक्यूम प्रेजेंट इन द ग्लास ट्यूब एंड दिस कैप इज मेड अप ऑफ प्लास्टिक एनी इंसुलेटिंग मटेरियल। तब कुछ भी लिक्विड इसमें फिल करेंगे आइदर हॉट और कोल्ड, सपोज यू फिल योर हॉट लिक्विड तो इफ दिस हॉट लिक्विड मेक ए कॉन्टेक्ट विद दिस कैप डू नॉट अलाउ द हीट टू लूज इन द सराउंडिंग बिकॉज प्लास्टिक इज ए पुअर कंडक्टर ऑफ हीट। इन दिस वे बाय कंडक्शन मेथड बिकॉज दे बोथ आर इन थर्मल कॉन्टेक्ट कॉन्टेक्ट में होते हैं तो कंडक्शन होता है, तो इस केस में कंडक्शन से प्रिवेंट कर दिया लॉस ऑफ हीट। इन ग्लास ट्यूब वैक्यूम इज प्रोवाइडेड एंड वैक्यूम देयर विल बी नो कंडक्शन और कन्वेक्शन, सो बाय प्रोवाइडिंग ए वैक्यूम ग्लास ट्यूब वी प्रिवेंट द लॉस ऑफ हीट बाय कंडक्शन एंड कन्वेक्शन। नेक्स्ट, दिस ग्लास ट्यूब इज सिल्वर लाइनिंग मीन शाइनी सरफेस, राइट। तो साइनी सरफेस रिफ्लेक्ट मोस्ट ऑफ द हीट वेव्स, जो भी स्पॉट लिक्विड से हीट वेव जनरेट होगी उसको वो वापस इसी में रिफ्लेक्ट कर देगा, दैट प्रिवेंट द लॉस ऑफ हीट बाय रेडिएशन मेथड। इन दिस वे द कंडक्शन कन्वेक्शन एंड रेडिएशन मेथड ऑल आर यूज्ड टू प्रिवेंट द लॉस ऑफ गेन ऑफ हीट इन द थर्मोप्लास्ट। सेम इन द केस ऑफ कूलिंग सिस्टम इन एनी व्हीकल्स, तो इन फ्रंट ऑफ इंजन ए ब्लैक कलर लाइक दिस दैट इज नोन एज रेडिएटर इज अटैच्ड विद द इंजन, क्योंकि कॉन्टेक्ट में इंजन के तो ये इंजन से जो भी हीट डेवलप होगी वो इसे रिसीव करेगा, ये उसको एब्जॉर्ब करेगा, दैट मीन कंडक्शन टेक प्लेस। इसमें लिक्विड एक वाटर फिल किया जाता है फॉर कूलिंग पर्पस और ये वाटर इसमें कंटिन्यूअसली रोटेट करता है, हीट को मूव कराता है, तो
वाटर की वजह से यहाँ कन्वेक्शन भी हो रहा है, और ये ब्लैक कलर है ये एब्जॉर्ब भी करेगा और फिर ये सराउंडिंग में इमिट भी करेगा, हीट को लूज भी करेगा इन द फॉर्म ऑफ हीट भी, तो रेडिएशन भी हो रहा है. तो कूलिंग सिस्टम इन एनी व्हीकल्स लूज द हीट बाय कंडक्शन कन्वेक्शन एज वेल एज रेडिएशन, ऑल थ्री मेथड रिमेंबर. फिर भी अगर आपको कोई डाउट हो तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है. तो ये सब ट्रांसफर हो कि मैं आपके लिए मैंने डिस्कस किया.